अब ठंडी होए लाग है। अच्छी खासी ठंडी संजा सवेरे होए लाग है। कह बही नहीं हो रहे हो है नहीं। ठंडी होए लाग है। देखो सूरज बाबा निकले, कितनी अच्छी धूप घाम अच्छा कत्ता लागत है। देखो कितना अच्छा घाम अच्छा लागत है। लागत है कि नहीं लागत है? हमका तो भैया बहुत अच्छा लागत है बहनी हो। अब तुमका लोगों को हम नहीं बता सके थे। बहनी हो रही यहाँ बात हम तुम लोगों से बताई, बुरा ना मानियो। तुम सब जने हमारे चैनल के यहाँ सब्सक्राइब नहीं करते हो और लाइको नहीं करते हो। का है कि जब सब्सक्राइब लाइक नहीं करते हो ना, तो हमार ये सोच लो तुम्हारी बड़की जिज्जी तनको मन में नहीं लागत है वीडियो बनाने में। तनको नहीं मन लागत है तो चैनल पे यहाँ सब्सक्राइब करो, लाल वाले बटन के यहाँ दबा के यहाँ और घंटी के यहाँ आल कर दो, जैसे हम ऐसे ऐसे वीडियो बनाई हम और हमारो कुछ हौसला बढ़ जाए। बहुत हौसला हमारा बढ़ जाते हैं कि हमारी बहनी हो रही हमारी वीडियो देखती हैं और हमारा हौसला बढ़ जाता। तो चैनल के यहाँ सब्सक्राइब करो, कुछ नहीं तुम्हारे जाते। ठीक है, तो सब्सक्राइब कर लियो चैनल के यहाँ और ये वीडियो हम पूरा देखियो आखिरी तक। ठीक है। अरे झुमका गिरा रे बरेली की बाजार में, झुमका गिरा रे बरेली की बाजार में, झुमका झुमका गिरा हाय हाय हाय, झुमका गिरा रे बरेली की बाजार में। का बात बड़की जिज्जी, तुमका गाना गावा सुने तो हम हो दौड़े चले आए कि बड़की जिज्जी गाना गा रही है। बहुत बढ़िया गाना गाती रहो। उसके बाद खांसे लगी, का बात हो गई? खांसी आवत है का? हैं खांसी आवत है का? अरे हाँ हाँ देखने, हाँ 2 दिन से कुछ थोड़ी थोड़ी खांसी आ रही है। खांसी आवत तो है ये है, अब का करी। संध्या सवेरे सर्दी होती है, देखो कितनी ठंडी होती है, देखो धूप कितनी अच्छी हो रही है, कितना अच्छा लागत है सर्दी होते है। और तुम्हारे बड़े जने या टानिक लेन ना है खांसी के कहे रहने से, तो बाजार से टानिक लेन ना है। देखो पीबे हो तो पता चली। लेकिन यह बात समझ में नहीं आवत है, टानिक पे है पता नहीं का नाम लिखा रहा है, हमका कुछ पढ़ लिख नहीं आवत है, समझ में नहीं आवत है। तुम्हारे बड़े जने या देखो या टानिक लेना है, कहना 2 ढक्कन पी लियो। अब पता नहीं मैं का नाम लिखा है, हम पिए हैं थोड़ी आराम तो मिली है। अब का करी, धूप में बैठे घमा रहे हैं और का करी। अब सोच रहा गई तो रहे, लेकिन मैं का करी। अब खांसी आवत है, अब खांसत खांसत कहाँ गाय मिलते हैं। और हमारा गाना सुन के तुम दौड़ चली आई हो। सोचे हो बड़की जिज्जी गा रही है तो लाहो बहुत नहीं सुनी जाए, लेकिन यहाँ खांसी से जान निकल जाते हैं, बैर बैर खांसी आ जाते हैं, का करी। अरे हाँ हाँ बड़की जिज्जी, हम सोचन लाओ तनी बड़की जिज्जी के साथ दे दी जाए। अकेले गाय रही हैं, लेकिन फिर तुम्हारी खांसी आवत है तो हम का करी। हम है कुछ गाय ली का कहो तो कुछ गई। हाँ काहे नहीं, बिल्कुल काहे नहीं। देखना तुम तो बहुत बढ़िया गाय बजाय लेती हो, बहुत बढ़िया। तो तनी सुनाओ हम कहीं, हमरे तो खांसी आवत, तनी सुनाओ। बड़की जी हमका एक पुरानिया गाना बहुत पसंद है, कहो तो सुनाई। देखियो हंसे ना, मजाक ना उड़ायो, सुनाई। अरे बहनी गाना तो गाना है, चाहे पुरानिया हो चाहे नवा हो। नवा वाला तो उछल कूद वाला हमका बिल्कुल नहीं अच्छा लगत, पुरानिया वाला सुनाओ। और मैं हंसे कौन बात है, गाना तो गाना होते हैं। सुनाओ सुनाओ सुनाओ, बिल्कुल ना हंसबे। हाँ तो फिर सुनो। अरे दिन भर चाहे जहाँ रहियो हमार पिया, दिन भर चाहे जहाँ रहियो हमार पिया, दिन भर चाहे जहाँ रहियो हमार पिया, रात क्या घर चले हो हमार पिया, रात का घर चले हो हमार पिया, रात का घर चले हो हमार पिया, आज के रतिया जो घर नहीं आई हो, आज के रतिया जो घर नहीं आई हो, दिन भर बहुत पछतई हो हमार पिया, दिन भर बहुत पछतई हो हमार पिया, दिन भर चाहे जहाँ रही हो हमार पिया, रात का घर चले हो हमार पिया। कसम खा के बोली है, समझो। देखना तुम गाती हो तो बिल्कुल मजा आ जाते है, लेकिन थोड़ा जल्दी जल्दी गाती हो। बढ़िया सुर ताल में है, बढ़िया गावा करो, तुम्हारी आवाज़ बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया गाती हो तुम, मज़ा आ जाते है। कहाँ बड़की जिज्जी कहाँ? अरे हम तो यह फिल्मी गाना गाते हैं उल्टा सीधा। तुम्हारे इतना गीत सोहर लोकगीत हमका कहाँ होते हैं। हम तो खाली ऐसा है बस मन बहलावे खाते इधर उधर सुन लेते हैं, वह उल्टा सीधा गा देते हैं। तुमका बढ़िया बढ़िया आवत है, और न जाने कितने गीत भजन तुमका आवत है, और हमका तो कुछ नहीं आवत। जब खांसी ठीक हो जाए तो 2-4 गीत हम जरूर सुनबे, गायो जरूर। अरे हाँ हाँ देखना, हाँ बिल्कुल जरूर सुनबे, जरूर सुनबे। अरे मटका ये बताओ तोर खांसी वांसी ठीक भाई कि नहीं ठीक भाई? यहाँ घाम में बैठे, खांसी ठीक भाई कि नहीं ठीक भाई? कुछ कम वम पड़ी है कि और कुछ दवाई ववाई ली? कुछ कम पड़ी है कि नहीं पड़ी है?
अरे हाँ हाँ, कुछ कम पड़ी है। वह तब तक कुछ गई तो बजेती रहे, तब तक देखी नहा आएगी। वह बातचीत कुछ होए लागी। अब क्या करी, कोई बातचीत करे खातिर होइबो करे। दिन भर कहाँ तक बैठ रही हो। अरे हम तो ऐसे दीजी के मुलाकात करे चले आन, कि दीजी की आवाज़ सुने तो चले आन। हम तो ऐसे चले आ रहे हैं, ना ही देखना। हाँ ठीक है, बोलो बतलाओ। यह जीवन है और यह खुशी है, और क्या चाहिए। और तुम हो बहनी बोलो, समझो। बड़की जी पहले क्या बताइस, कहीं से चैनल के यहाँ सब्सक्राइब कर लिहो तो सब्सक्राइब कर लिहो। और ये वीडियो हम ऐसे ही बना दिया जिससे कि आप लोगों के यहाँ बतावे खातिर कि हमारे चैनल के यहाँ सब्सक्राइब कर लिहो, और आगे चल के बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियो लेबे। तो पहले चैनल के यहाँ सब्सक्राइब कर लिहो, और जिससे हमारा हौसला खूब बड़ा हो जाए, और हम तुम्हें लोगों के लिए बढ़िया बढ़िया वीडियो ऐसे हंसी मजाक वाले लेके आई। लाल घंटे के यहाँ, लाल बटन के यहाँ सब्सक्राइब कर लिहो, और घंटे के यहाँ ऑल कर लिहो, ठीक है। तो हम चलित हैं, अगला वीडियो बहुत बढ़िया लेबे। ये वीडियो ऐसे ही रहा है, बुरा न मानो, और वीडियो आखिर तक देखियो, ठीक है।